बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, तकरीबन 2 साल हो गए हैं मेरे शोल्डर में, और मेरी जो डिस्क थी L4 L5, मैंने बहुत जगह इलाज करवाया, बहुत जगह से ट्रीटमेंट ली, लेकिन मुझे कहीं से फ़ायदा नहीं हुआ। बहुत सी मेडिसिन यूज़ की, फिर मैंने नेट पर ही सर्च किया CPT के उससे, उनकी मैंने बहुत सी वीडियो देखी, बहुत सी। फिर मेरा कल विज़िट था इधर, तो अल्लाह का शुक्र है सब चीज़ें बहुत अच्छी, बहुत कोऑपरेटिव है स्टाफ भी और डॉक्टर साहब ख़ुद भी, और मुझे ख़ुद भी आज मेरा अल्लाह का शुक्र है कंप्लीट हो गया है 6 सेशन है इसके, तो मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। आप लोग भी आएँ और ट्राई करके देखें, शिफा अल्लाह देने वाला है आगे इंसान।